वाओ मम्मी, आज तो दूध पीने में बहुत ही मजा आ रहा है। हाँ बच्चों, आराम से पियो। यार मैं क्या करूँ? वाओ आइडिया, चलो जूली को कहीं घुमाने ले चलता हूँ। जूली जल्दी से गले में रस्सी बांध ले, आज पार्क में घूमने चलते हैं। वैसे भी कुंभकर्ण की तरह पूरे दिन सोती रहती है। अरे टॉमी सुनो ना, चलो केदारनाथ में महादेव के दर्शन करने चलते हैं। हाँ चलो फिर। ओ बच्चों, मैं दर्शन करके आ गई। मम्मी हमें फिर से भूख लगी है, चलो इस बर्तन में जूली को पानी भरकर दे देता हूँ, वो प्यासी होगी। अरे बाप रे, बहुत प्यास लगी थी। हाँ जूली तू पी ले। लेकिन हम कुत्तों की वीडियो को 10,000 लोग भी लाइक सब्सक्राइब नहीं करते, सब लड़कियों की ही वीडियो लाइक करते हैं। ये ले जूली, दवाई चाट ले, फिर तेरे पेट में दर्द नहीं होगा। दोस्तों आपको मेरे सभी बच्चे कैसे लगे कमेंट में जरूर बताना।